दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया के दूसरे सबसे बड़े जंगल कोंगो के वनस्पति और जीव विज्ञान के बारे में? कोंगो वर्षावन दुनिया के सबसे घने जंगलों में से एक है। यह अफ्रीका के दिल में स्थित है और इसकी हरियाली और जैव विविधता अद्भुत है। यहाँ आपको ऊंचे ऊंचे महोगनी और एबोनी के पेड़ मिलेंगे, जिनके नीचे सैकड़ों अनोखे पौधे और जड़ी बूटियां पाई जाती हैं। यहाँ 10,000 से अधिक पौधों की प्रजातियां और 400 से ज्यादा स्तनधारी प्रजातियां रहती हैं।